साजिद वाजिद में से वाजिद अब हमारे बीच में नहीं रहे। कल रात कार्डियक अरेस्ट की वजह से उनकी मौत हो गई। दरअसल कुछ समय पहले उनका किडनी ट्रांसप्लांट हुआ था और कहा जा रहा है कि 7 दिनों पहले जो है उनको कोरोना डिटेक्ट हुआ, लेकिन फिर बाद में किडनी इन्फेक्शन हुआ, उनकी तबीयत बिगड़ी, उनको ICU में भर्ती कराया गया और कार्डियक अरेस्ट से जो है अब वो हमारे बीच में नहीं रहे। इस खबर के बाद पूरा बॉलीवुड सकते में है। पिछले महीने ही इरफान खान, ऋषि कपूर और अब वाजिद की इस खबर ने सभी को काफ़ी दुखी कर दिया है। सिर्फ और सिर्फ मात्र 42 साल के थे, काम को बहुत ही ज़्यादा तवज्जो देते थे, हमेशा उनका मुस्कुराता चेहरा रहता था। जब भी उनके पास कोई काम आता था तो दिन रात भूलकर काम में लग जाया करते थे। सलमान खान के जो गीत हैं प्यार कोरोना और भाई भाई, उन दोनों को कंपोज जो है साजिद वाजिद ने ही किया है। तो आखिरी समय तक अगर मैं कहूँ तो वो काम करते रहते थे। उनकी इस खबर के बाद अरबाज खान लिखते हैं, रिप वाजिद भाई, यू विल बी डीपली मिस्ड, द म्यूजिक इंडस्ट्री हैज़ लॉस्ट अ जेम, गॉन टू सून, माई हार्ट फेल्ट कंडोलेंस टू द ग्रीविंग फैमिली एंड फ्रेंड्स, अल्लाह जन्नत नसीब करें। वहीं अमिताभ बच्चन लिखते हैं, शॉक्ड एट द पासिंग ऑफ वाजिद खान, अ ब्राइट स्माइलिंग टैलेंट पासेज अवे, दुआस प्रेयर्स एंड इन कंडोलेंस। वरुण धवन के परिवार के वो काफ़ी करीबी थे और वरुण ने लिखा है, शॉक्ड हियरिंग दिस न्यूज़ वाजिद भाई, वॉज एक्सट्रीमली क्लोज टू मी एंड माई फैमिली, ही वॉज वन ऑफ द मोस्ट पॉजिटिव पीपल टू बी अराउंड, वी विल मिस यू वाजिद भाई, थैंक यू फॉर द म्यूजिक। प्रियंका चोपड़ा लिखती हैं, टेरिबल न्यूज़, द वन थिंग आई विल ऑलवेज रिमेंबर इज वाजिद भाई इज लाफ, ऑलवेज स्माइलिंग, गॉन टू सून। वहीं बहुत सारे लोगों ने जो है अपनी कंडोलेंस जो है व्यक्त की है। वाकई में एक बहुत बड़ा लॉस है इंडस्ट्री के लिए। 1998 में उन्होंने अपने करियर की शुरुआत की थी, प्यार किया तो डरना क्या से, और उन्होंने सलमान खान के साथ बहुत ही अनफॉरगेटेबल, अगर मैं कहूँ कभी ना भुलाए जाने वाले संगीत दिए हैं, तेरे नाम हो, एक था टाइगर, दबंग, सलमान खान की फेवरेट जोड़ी हैं साजिद वाजिद, और अब जो है वाजिद उनमें से नहीं रहे। इंडस्ट्री के लिए एक बहुत बड़ा लॉस है। फिल्म विंडो अपने सभी व्यूअर की तरफ से यही दुआ करेगा कि वो जहाँ भी हो भगवान उनकी आत्मा को शांति दे।